गाइस आपको महिंद्रा थार मिले और एक टॉय कार मिले, इनमें से आप क्या पसंद करना चाहेंगे? इस खिलौने के कार से आप 4 महिंद्रा थार ले सकते हैं। आखिर क्या खास है इसमें, आइए जानते हैं। इससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में अपने फेवरेट कार का नाम लिखिएगा, क्योंकि मैं टॉय कार का गिव अवे करने वाला हूँ। उस समय 90s में एक मूवी निकली थी जेम्स बॉन्ड की, उसी में एक गाड़ी थी एस्टन मार्टिन DB5। इसकी खिलौने वाली कार दुनिया की सबसे महंगी कार है, जिसकी कीमत 80 लाख है। इसमें असली कार की तरह फंक्शन है, जैसे इसमें गन निकलता है आगे से और बुलेट प्रूफ निकलता है बाहर। इसका अपने आप नंबर प्लेट भी चेंज हो जाता है, आप भी देखिए।